फैक्ट नंबर 10, इंडिया का सबसे क्लीनेस्ट सिटी इंदौर है। इंडिया का सबसे स्वच्छ शहर इंदौर है। फैक्ट नंबर 9, टिटोनी एक ऐसा पक्षी है जो छूने से ही मर जाता है। फैक्ट नंबर 8, ठंडे पानी की तुलना में गर्म पानी ज़्यादा तेज़ी से आइस में कन्वर्ट होता है और इस इफेक्ट को एम्पेम्बा इफेक्ट कहते हैं। फैक्ट नंबर 7, जो दीमक होता है यानी टर्माइट, वो लकड़ी खाता है और अगर उसके आसपास कोई तेज़ आवाज़ का संगीत बजाया जाए तो वो 3 गुना ज़्यादा तेज़ी से लकड़ी खाने लगेगा। फैक्ट नंबर 6, हमिंग बर्ड ही एक ऐसी चिड़िया है जो पीछे की तरफ को उड़ सकती है। फैक्ट नंबर 5, जो जेसीबी होती है उसका फुल फॉर्म होता है जोसेफ सिरिल बैम्फोर्ड। फैक्ट नंबर 4, आईपीएल में जो गिल्लियाँ इस्तेमाल की जाती हैं उसकी कीमत 30 लाख तक होती है। फैक्ट नंबर 3, अगर आप गूगल पर 241543 सर्च करेंगे तो आपको इस तरह की फ़ोटो देखने को मिलेंगी। फैक्ट नंबर 2, भारतीय रुपए का ये जो चिन्ह है इसको जिन्होंने डिज़ाइन किया है उनका नाम है उदय कुमार धर्मलिंगन। फैक्ट नंबर 1, हमिंग बर्ड ही एक ऐसी चिड़िया है जिसका वजन 1 रुपए के सिक्के से भी कम होता है। ये हमिंग बर्ड की पिक्चर और उसका वजन, और ये 1 रुपए का सिक्का और उसका वजन। इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा।